अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। तो मेरा नाम है फरहान, मैं हूँ ज़िंदगी से बड़ा परेशान। अगर आप मुझे परेशान नहीं देखना चाहते तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो आज की हमारी जो वीडियो है उसमें हम आपको बताएंगे कि नॉन कॉपीराइट साउंड कहाँ से लेना है। लोग कहते हैं कि हमें जी नॉन कॉपीराइट साउंड मिलते ही नहीं है, हम यूज़ करते हैं तो कॉपीराइट आ जाता है। कभी वो यूट्यूब से ही डाउनलोड करके यूट्यूब पे लगा देते हैं, फेसबुक से डाउनलोड करके, टिकटॉक से डाउनलोड करके यूट्यूब पे लगा देते हैं, तो उसका तो कॉपीराइट आएगा ही ना भाई। तो भाई आज हम आपको बताएंगे कि नॉन कॉपीराइट म्यूजिक कहाँ से मिलेगा। तो नॉन कॉपीराइट म्यूजिक फाइंड करने के लिए आपको क्या करना है, तो चलते हैं भैया स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले आपने क्या करना है, कैपकट को डाउनलोड कर लेना है। कैपकट को डाउनलोड करने के बाद उसे करना है ओपन। ओपन करने के बाद भैया आपके सामने ये आएगा इंटरफेस, न्यू प्रोजेक्ट। ठीक है, इधर से आपने अपनी जो वीडियो बनानी है, ठीक है, वो लें या पिक्चर पे लगा के आपने साउंड बैकग्राउंड लगाना है। ठीक है, कॉपीराइट ना आए तो कोई भी पिक्चर आप सिलेक्ट करके, ठीक है, उसे आप लगा सकते हैं। अभी मैं ये वाली टेम्पलेट ही लगा लेता हूँ। तो भैया ये देखिए, आपको साउंड इफेक्ट्स, इसको ड्यूरेशन बढ़ा लें। अब लोग कहते हैं हमें साउंड इफेक्ट्स नहीं मिलते, साउंड इफेक्ट्स नहीं मिलते, तो करना क्या है भाई जान। इतना इजी है कि आपको क्या बताऊं कि भैया सबसे पहले पिक्चर के नीचे देखें, आपको ऐड ऑडियो नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर करें क्लिक। क्लिक करने के बाद नीचे देखें साउंड, कॉपीराइट, साउंड एफेक्ट्स, एक्सट्रैक्ट, रिकॉर्ड। आपने क्या करना है, ये सेंटर वाला जो है ना साउंड एफेक्ट्स, इसके ऊपर करना है क्लिक। अरे भैया परेशान तो होना ही नहीं है ना, परेशान तो होना ही नहीं है। ये देखें आपके सामने इतने सारे बैकग्राउंड म्यूजिक, ट्रेंडिंग, परफॉर्मेंस, सेल, मैजिक, ट्रांजिशन। ट्रांजिशन का भी है। ठीक है, अगर आपने कोई एनिमेशन लगाया है तो अगर वो एनिमेशन लगाती है ना, तो उसको स्लाइड देना है तो स्लाइड के लिए भी इधर आपको कोई ना कोई म्यूजिक मिल जाएगा। ठीक है, लाफिंग के लिए इतने सारे बैकग्राउंड म्यूजिक आपको ना साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। ठीक है, उसके बाद हर चीज का, फाइट का, गन शॉट, लोगों ने एनिमल चैनल बनाए होते हैं। ठीक है, एनिमल्स का चैनल बनाया होता है, उसके लिए भी आपको बेशुमार वॉइसेस मिल जाएंगी एनिमल की, जो भी सर्च करेंगे ना। अब ये देखें सर्च साउंड इफेक्ट्स, इस लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद इधर लिखें बैकग्राउंड म्यूजिक। तो भैया ये देखें, ये इतने सारे बैकग्राउंड म्यूजिक आते हैं, आपको जो भी अच्छा लगे आप सेलेक्ट करके उसे यूज कर सकते हैं बिना कॉपीराइट के। और भाई ऐसे म्यूजिक आपको कहाँ से मिलेंगे, जो मैंने आज आपको बता दिए हैं टॉप सीक्रेट। ये है टॉप सीक्रेट। Oh, ठीक है, wow. इधर लिखें आप साउंड इफेक्ट्स लिखते हैं। ठीक है, ये साउंड इफेक्ट्स, ये देखें सिनेमैटिक, जो कि बहुत यूज होता है। बहुत सारे सॉन्ग आपको मिल जाएंगे, बहुत सारे बैकग्राउंड इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है भैया, तो जो भी आप सर्च करना चाहो वो मिलेगा आपको। ठीक है, बस मेहनत करनी पड़ती है भाई, मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत किया करो। ठीक है, तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।